उसने आपके लिए पत्र भेजा है। मैंने उस झील में मगरमच्छ को देखा है। मैंने 2 साल तुम्हारा इंतज़ार किया है। 1998 में हम इस फ्लैट में स्थलांतरित हुए हैं। देखिए, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का तीसरा और आखिरी पन्ना है। इस पर ये 4 सेंटेंसेस हैं। इसे हम अंग्रेजी में बढ़ाएंगे। उसने आपके लिए पत्र भेजा है। इस सेंटेंस में सब्जेक्ट है उसने के लिए आएगा सी। इस सेंटेंस के एंड में है के लिए आएगा हैज, सी हैज। भेजने का थर्ड फॉर्म है सेंट। पत्र के लिए अ लेटर। इसके लिए के लिए आएगा फॉर, आपके लिए यू। देखिए, सी हैज सेंट अ लेटर फॉर यू। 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 मैंने उस झील में मगरमच्छों को देखा है। देखिए, मैंने के लिए आएगा आई। इस सेंटेंस के एंड में है के लिए आएगा हैव, आई हैव। देखने का थर्ड फॉर्म है सीन। मगरमच्छों के लिए आएगा क्रोकोडाइल्स। देखिए, आई हैव सीन क्रोकोडाइल्स। इस में के लिए इन, उस झील के लिए दैट लेक। आई हैव सीन क्रोकोडाइल्स इन द झील, इन द लेक। आई हैव seen crocodiles in the lake. I have seen crocodiles in the झील. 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 मैंने 2 साल तुम्हारा इंतजार किया है। मैंने आए है के लिए हैव। इंतजार करने का थर्ड फॉर्म वेटेड। I have waited for you. I have waited for you. For 2 years. For 2 years. I have waited for you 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 for 2 years. 1998 में हम इस फ्लैट में स्थलांतरित हुए हैं। हम के लिए आएगा वी, सब्जेक्ट। इस है के लिए हैव, वी हैव। स्थलांतरित होने का थर्ड फॉर्म है शिफ्टेड। इस में के लिए इन, इस फ्लैट के लिए दिस फ्लैट। देखिए, वी हैव शिफ्टेड इन दिस फ्लैट इन 1998। वी हैव शिफ्टेड इन दिस फ्लैट इन 1998। वी हैव शिफ्टेड इन दिस फ्लैट इन 1998। वी हैव शिफ्टेड इन दिस फ्लैट in 1998. We have shifted in this flat in 1998. We have shifted in this flat in 1998. अभी आपको एक काम करना है, ये वीडियो पॉज करना है और ये चारों सेंटेंसों की ओर देखते हुए इन्हें अंग्रेजी में बनाने की कोशिश करनी है। और जो आपकी कोशिश है, आपको आपके मोबाइल में रिकॉर्ड करना है और वो रिकॉर्डिंग जो फिर से आपको सुननी है, उसमें क्या गलतियां हैं, क्या फॉल्ट है, उसे चेक करना है। फिर उसे उन गलतियों को, उन फॉल्ट को कम करते हुए, डिक्रीज करते हुए आपको आपकी जो स्पीच है ज़्यादा से ज़्यादा प्रभावी, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी बनाने की कोशिश करने। देखिए, मैं एक बार कोशिश करता हूँ, इन चारों हिंदी सेंटेंस को ओर देखते हुए इन्हें अंग्रेजी में बनाने की कोशिश करता हूँ। देखिए, शी हैज सेंट अ लेटर फॉर यू। आई हैव सीन क्रोकोडाइल्स इन द लेक। आई हैव वेटेड फॉर यू फॉर 2 years. We have shifted in this flat in 1998. देखिए फिर एक बार, she has sent a letter for you. I have seen crocodiles in the झील, in the lake. I have waited for you for 2 years. We have shifted in this flat in 1998. अभी वीडियो पॉज कीजिए, इन चारों सेंटेंसों की ओर देखते हुए बार बार कोशिश कीजिए, बार बार रिकॉर्डिंग कीजिए, बार बार उसे चेक कीजिए और उसे अंग्रेजी में बनाने की कोशिश कीजिए। ये जो 4 सेंटेंसेस है, ये 4 सेंटेंस यहाँ इसके नीचे यहाँ पर अंग्रेजी में भी लिखे हुए हैं। देखिए वहाँ पर अंग्रेजी में कैसे लिखे हुए हैं। शी हैज सेंट अ लेटर फॉर यू। आई हैव सीन क्रोकोडाइल्स इन दैट लेक। आई हैव वेटेड फॉर यू फॉर 2 years. We have shifted in this flat in 1998. देखिए पूरा पन्ना
इस किताब का ये पन्ना है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का तीसरा पन्ना है। वहाँ पर ऊपरी हिस्से पर ये 4 सेंटेंस प्रैक्टिस के लिए दिए गए हैं, 7, 8, 9, 10, और वहाँ पर उसके अपनी गलतियों को ढूंढने के लिए, गलतियाँ चेक करने के लिए यहाँ पर वही 4 सेंटेंस अंग्रेजी में दिए गए हैं। ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का आखिरी पन्ना है। हम कल सिंपल पास्ट प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस पढ़ेंगे, फिर उसके बाद प्रेजेंट सिंपल पास्ट टेंस पढ़ेंगे। तो उसके बाद इस तरह से इस किताब के हर एक पेज को हम अंग्रेजी में बढ़ाते जाएंगे, उसे कैसा पढ़ना चाहिए करते जाएंगे। इसलिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियोस का इंतज़ार कीजिए, वीडियोस देखते रहिए और अंग्रेजी बोलने में परिपूर्ण बनिए। अंग्रेजी बोलने में परिपूर्ण बनकर दुनिया में कहीं भी जाकर दुनिया जीतना ज़रूरी है। इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपके जो भी दोस्त हैं उन्हें भी कहिए हमारे वीडियोस देखने के लिए, हमारे वीडियोस शेयर कीजिए। धन्यवाद, थैंक यू।